छोटी देवी, रेणु बाला, रमेश कुमार, रमन रान, संदीप कुमार। और आप हो कितने? 11 जने चढ़ा रखे हैं टोटल। 11? तभी तो कट गया। जब तो कट गया। 70,000 एक की दिखा रहा है, ओके। 58,000 एक की, 1,42,000, 14,000 से मैंने एक के दिखा रखे हैं किसके। वो भी प्रकाश भी 2 हैं। अच्छा, तो आपको भाई तो नहीं जुड़वा? यार हम तो हट जो भी है यहाँ से, थोड़ा अंदर बोलो। हाँ, उसने दिया या नहीं दिया क्या यार। क्या चीज़? अरे वो इंतकाल का पूछा नहीं पूछा इसका। कुछ कुछ बचेंगे तो पूछेगा वो। बचाने तो उसने है ही है, कम से कम हमारे से 5,000 रुपये बचाएगा। अच्छा। 5,000 तो कहीं नहीं है। और आपको? कम है। अच्छा, शर्म नहीं करेगा थोड़ी बहुत भी? हाँ जी भाई जी, बढ़िया। वो बोल दिया उसको, पूछा? चलो बताइए भाई। ठीक ठीक है। क्या बोला? अरे वही तो है ना भाई, मेन तो हाँ। वो तू डरा दे लाख रुपए में, क्या कहना था। हाँ, आप अपना काट लेना, तो अपना काट के बताइए ना मैंने। हाँ ठीक है, बताइए जरा, पूछ लो, सब पूछ कर बता के है कि नहीं। ठीक, क्या हो गया भैया? मैं अपने काट का बता दिए तो सारे, तो कोई काम हो गए। तो तेरे पास कोई तू प्लाट ले होगा, पर हो तो तेरे पास क्या कर लेगा मैं कमीशन। अच्छा, कहते भैया तेरे रख रख में ये चीज़ नहीं है। अरे मैं तेरे रग रग जाऊँ तेरी। हाँ तू ज़्यादा मरे आदमी पर खा ले हैं। हाँ, तू मैंने छोटे वाला है नहीं। तो आई। पुलिन मांग रहा 70-75-75,000 में। परवीन कौन? पुलिन सामने वाला किस चीज़ के? इंतकाल करवाएगी। अच्छा। तो वही 70-75,000 में काम हो जाएगा अपना। कॉलोनी में सिर्फ 2 प्लाट बच रहे हैं, बाकी सबने करवा लिया। 2 प्लाट खाली हैं, ठीक है। ये तो इंतकाल चल जाएगा, 2 प्लाट खाली दिखा रहा है बस। ऐसा भी होता है क्या? हाँ हाँ, जगह नहीं होगी तो कैसे इंतकाल बनेगा फिर। तो इंतकाल किसी और प्लाट पे चढ़ जाता है क्या वो? हाँ, अच्छा। 2 नंबर में भी बन 2 नंबर में बना देते हैं ना कई बार। ऐसे खा के 2 नंबर में मैच बनवा देते हैं, रिकॉर्ड होता नहीं पीछे। अच्छा जी। अगर भाई अपनी कॉलोनी में सिर्फ आप 2 प्लाट दिखा रहा है खाली, अच्छा, ठीक है, 2 प्लाट में करवा लो, अब तो हो जाएगा। तो ये कितना बता रहा है? ये जमीन है खन्ना की। अच्छा खन्ना साइन करेगा उसके ऊपर। अच्छा। खन्ना साइन करेंगे 40,000 रुपये लेता है खन्ना। हाँ हाँ, तो खन्ना जिंदा है अभी? उसके लड़के जिंदा है ना। अच्छा, उसके लड़के तो है ना। तो मोहर मार होगी उन पे है ना? हाँ, मोर मान वो साइन करने का 40,000 रुपये कह रहा है, 35-40,000 रुपये लेता है भैया वो। अच्छा हाँ, टोटल पे बाकी ऊपर का लेन देन में 70-75,000 रुपये लगभग लगेंगे। अच्छा। बाकी देखते हैं, जगह ये बता हुआ है। इसको ये बात तो मैं बता नहीं रहा ना। ना, ये क्यों बताओगे? बस हाँ, ये इसकी देखूंगा ना क्या कहता है, ये कितने मांगेगा है नहीं। हाँ, इसका तो पूछो ना, ये कितने मांगेगा? अब पता लगेगा ना इसका है। सही कह रहे हो।
जैसे इनका पूछा नहीं कहाँ दिया। नहीं मैंने पूछता हूँ सारा कहाँ है। तो भाई कहाँ है जब मिला वो तो सारा कंप्लेंटों में। एक तो इसका ब्लेड भी बैंड झंड हो गया है। हेलो कहाँ पर जमीन जितेश अरोड़ा ठीक जितेश अरोड़ा की जितेश अरोड़ा की पहुंच ही गया होगा मेरे को लग रहा है ना। है पहुंच ही गया होगा जितेश अरोड़ा। जितेश अरोड़ा की कर रहा है काम ना। गर्मी सी होगी, पसीने आ गए भैया। ऊपर बताओ तो बड़ी जरूरी है। गर्मी हो ही नहीं है। गर्मी हो ही हिसाब से जल्दी आ जाएगी है। मार्च तक मैं जाऊंगा, मार्च तक तो गर्मी पूरी हो जाएगी। और क्या। मैं तो महाराष्ट्र में जाऊंगा, महाराष्ट्र में तो वैसे ही गर्मी ज़्यादा है। अरे और क्या। वहाँ तो वैसे ही वो गर्मी है। तो कितने दिन के लिए जाओगे। एक हफ्ते चलो फिर हम भी कहीं घूम आएंगे हफ्ते में। हाँ तू क्या मैं तो कैंसिल कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। 15 दिन जाया, शर्म नहीं आ रही कहते हुए। 15 पहले मैं घूमने थोड़ी गया था। और क्या, काम से गया था मैं तो। घूमने तो आप जाऊँगा।